तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे एक और नए ब्लॉग में। और आज है मिशन बीबी को टीका लगवाने का। और इसको लगेंगे 3.5 महीने वाला टीका आज। और लगेगी उसमें 3 इंजेक्शन। भाई एक दो नहीं, 3। सोचो आज बेबी का हालत क्या होगा। चलिए फिर चल के देखते हैं कैसा रहेगा। हाँ चलिए निकलते हैं फिर। और ये रहा हमारा बेबी जो कि बिल्कुल रेडी है, और ये है उसके पापा। चलिए। तो भैया अभी तो ये एकदम मतलब कुछ इनके फेस पे रिएक्शन नहीं आ रहा है, मजे ले रहे हैं। बाकी जब 3 इंजेक्शन लगेंगे तब इनका हालत कैसे होगा अभी आपको पता चलेगा थोड़ी देर में। तो चलिए अभी इंजेक्शन लगने के टाइम पे मिलते हैं। चलिए फिर सीधे हॉस्पिटल में। तो भाई साहब हम लोग अस्पताल पहुंच चुके हैं और गाड़ी वहां पार्क करके अब जा रहे हैं इसको टीके लगवाने के लिए। इसके पापा ले के रखे हैं। अभी तो बहुत हंस रहा है, देखो कुछ देर में रोता हुआ बाहर आएगा ये। और हाँ, अलौर में जिसको भी नहीं पता है भाई, आप यहाँ पे आके बच्चों को टीका लगवा सकते हैं। ये है इस हॉस्पिटल का नाम, गीतानंद शिशु चिकित्सालय अलवर राज्य। भाई साहब 3 इंजेक्शन लगने के बाद ये देखो इनका हालत। पौ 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 देख रहे हो, ऐसे लौंडे हैं भाई हमारे यहाँ, देख रहे हो। मतलब एकदम टेंशन फिकर, टेंशन नॉट है अभियान। अरे तो 3 ही तो लगाए, कहाँ ज्यादा लगाए। चलो भाई हम भी अब पहुंच गए अपने गाड़ी के पास, मिलते हैं फिर बाद में। सो गाइज बेबी तो पहुंच गया रूम पे और उसको 3 इंजेक्शन लगे। एक यहाँ पे लगा और 2 पैरों पे लगे, एक इस साइड एक इस साइड। और इंजेक्शन लगने के बाद भाई उसके गाल वाल ऐसे लाल लाल हो गए, बहुत बुरी तरीके से रो रहा था। मतलब बता भी नहीं सकता इतनी बुरी तरीके से रो रहा था। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। और ये देखिए आप एक बार आसमान यहाँ का एकदम भाई मस्त हो रखा है। चलो फिर मिलते हैं, बाय बाय, जय श्री राम।